नमस्कार दोस्तों, प्रकृति के पोषण सीरीज एपिसोड 21 में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो समझ जाइए ये सिर्फ कोइंसिडेंस नहीं है, ये प्रकृति ही है जो आपको आपके सेहत और वेलबींग के लिए कुछ कहना चाहती है। और अगर आपको मेरी मेहनत और इन्फॉर्मेशन थोड़ी भी रिलायबल या वैल्यूबल लगती है तो प्लीज़ मेरे जर्नी का हिस्सा बनिए, न्यूट्रीनेस्ट को सब्सक्राइब करिए। अब आते हैं टॉपिक पे। प्रकृति का पोषण सीरीज एक ऐसी सीरीज है जहाँ हम हर बार आपके लिए प्रकृति के कुछ चुनिंदा उपहार लेकर आते हैं। हर एपिसोड में हम सिंपल, प्रैक्टिकल और साइंस बैक टिप्स शेयर करते हैं जो आपके डेली लाइफ के लिए आपके हेल्थ में इम्पैक्टफुल चेंजेस लाती हैं। तो चलिए आज शुरू करते हैं प्रकृति के पोषण में, देखते हैं कि आपके लिए क्या उपहार हैं। आज हम बात करने वाले एक ऐसे नेचुरल सुपरफूड के बारे में जो दिखने में तो बहुत सिंपल है, लेकिन हमें सिंपल दिखने के बावजूद भी हमारे बॉडी को एनर्जी देता है और इम्यूनिटी का सीक्रेट वेपन है। जमीन के अंदर उगती हुई रूट वेजिटेबल हर बाइट में हमें एनर्जी देती है, डाइजेशन का जेंटल बूस्ट है और बॉडी को सस्टेन पावर भी देती है। तो चलिए जानते हैं नेचर के सुपर हीरो के गहराइयों को। शुरुआत करते हैं इसके इतिहास से। तो स्वीट पोटैटो की उत्पत्ति सेंट्रल और साउथ अमेरिका में हुई थी, जहाँ से ये पूरे वर्ल्ड में ट्रैवल करके एशिया, अफ्रीका और यूरोप में पॉपुलर हुआ। और इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया में यह 16th सेंचुरी के आसपास साउथ अमेरिका से आया और जल्दी हर घर का, हर किचन का न्यूट्रिशन स्टेपल फूड बन गया। मुख्य रूप से ये महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, बिहार और तमिलनाडु में ये पॉपुलर है। बात करेंगे इसके आयुर्वेद की, तो आयुर्वेद में इसे स्वीट और वार्म क्वालिटी का माना गया है और एंशियंट टेक्स्ट में इसे डाइजेशन, इम्यूनिटी और एनर्जी बूस्ट के लिए रिकमेंड किया गया। आज भी शकरकंद इंडिया में हर घर की एक हेल्दी डाइट के रूप में इसे यूज़ किया जाता है और विभिन्न ट्रेडिशनल रेसिपीज़ का हिस्सा भी है। अब बात करते हैं इसके न्यूट्रिशनल वैल्यू की। तो इसमें मुख्य रूप से कार्बोहाइड्रेट होता है जो कि हमें एनर्जी देने का काम करता है, 20 to 27 ग्राम। फाइबर होता है इसमें अच्छा, जो कि डाइजेशन में हेल्प करता है। फाइबर होता है 3 से 4 ग्राम के बीच में। प्रोटीन 2 ग्राम होता है, ये भी हमें एनर्जी देता है, बॉडी बिल्डिंग के लिए यूजफुल होता है। प्लस इसमें विटामिन ए, बीटा कैरोटीन के रूप में विटामिन सी और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी पाए जाते हैं। साथ ही साथ इसमें कुछ मिनरल्स पाए जाते हैं जैसे कि पोटेशियम, मैग्नीशियम, आयरन, कैल्शियम, जो कि हमारे ब्लड प्रेशर, हार्ट हेल्थ और हड्डियों के लिए फायदेमंद होते हैं। प्लस इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, पॉलीफिनॉल्स और कैरोटीनॉइड्स के रूप में, जो कि हमारे शरीर में इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हेल्थ बेनिफिट की। तो इसमें हमें सबसे पहले देखेंगे कि हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है, क्योंकि इसमें कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट होते हैं जो कि हमें सस्टेन एनर्जी देने का काम करते हैं, मतलब हमें कंटिन्यू हमारे बॉडी को एनर्जी मिलती रहती है। प्लस ये हमारे डाइजेशन को हेल्प करते हैं, क्योंकि मैंने बताया कि इसमें 3 to 4 ग्राम फाइबर मौजूद होता है, तो ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को स्मूथ रखता है। प्लस हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रेंथ करता है, बढ़ाता है। इसे विटामिन ए, विटामिन सी जो रहता है वो हमारे इम्यून सिस्टम को, रिस्पॉन्स को एनहेंस करता है, मतलब हमारी जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसको मजबूत करता है, बीमारियों से लड़ने में मदद करता है। प्लस हार्ट हेल्थ के लिए ज़रूरी रहता है ये, क्योंकि इसमें पोटेशियम होता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है, तो ये हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है और हार्ट हेल्थ के लिए भी बेनिफिशियल है। ये आई हेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इसमें मैंने बताया कि विटामिन ए बीटा कैरोटीन के फॉर्म में होता है, जो कि हमारे विजन और रेटिना के लिए बहुत बेनिफिशियल है, हमारे आँखों की दृष्टि के लिए बहुत उपयोगी है। और लास्ट है कि ये वेट मैनेजमेंट के लिए भी हेल्पफुल होता है, क्योंकि इसमें फाइबर बहुत अच्छी मात्रा में होता है और लो फैट होता है, तो ये अगर मान लो किसी को वेट रिड्यूस करना है तो उसके लिए ये हेल्दी ऑप्शन होता है। अब बात करेंगे इसके यूजेस और इसे कब खाना चाहिए और कैसे खाना चाहिए। तो इसे हम बॉइल्ड करके खा सकते हैं, स्टीम करके खा सकते हैं, रोस्ट करके खा सकते हैं, थोड़ा सा इसे बॉईल करके मैश करके कम तेल में इसको फ्राई भी कर सकते हैं। प्लस इसे हम सूप, सलाद और स्मूथी में भी ऐड कर सकते हैं। ट्रेडिशनल आयुर्वेद इसे बताता है कि इसको बॉईल करके अगर थोड़ा सा घी और एक पिंच सॉल्ट डाल के खाए तो ये डाइजेशन पे भी बेटर माना जाता है। अब इसे किस समय खाना चाहिए, तो इसे हम मॉर्निंग में, ब्रेकफास्ट में हमें एनर्जी बूस्ट के लिए हम इसको प्रयोग कर सकते हैं, या फिर प्री वर्कआउट स्नैक्स के रूप में ये बहुत अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि इसमें कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट और फाइबर होते हैं। इसे रात को हमें अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि मे बी इससे इंडाइजेशन हो सकता है। अब बात करेंगे प्रिकॉशन और लिमिटेशन की, जो कि हर प्राकृतिक उपहार के साथ में होता है। तो अगर एक्सेसिव कंजम्पशन करते हैं तो आपका जो ब्लड प्रेशर है वो स्पाइक हो सकता है। ओवर कुकिंग अगर आप करते हैं तो उससे आपके जो स्वीट पोटैटो के जो विटामिन्स हैं उसमें फ्लक्चुएशन हो सकता है या वो कम हो सकते हैं। प्लस एलर्जी होना इससे रेयर है, पर फिर भी जो एक साइड इफेक्ट के रूप में अगर हो सकता है तो वो डाइजेस्टिव सिस्टम पर इम्पैक्ट पड़ सकता है, मतलब डाइजेस्टिव डिस्कम्फर्ट आपको हो सकता है।
अब बात करेंगे इंटरेस्टिंग फैक्ट की। तो स्वीट पोटैटो का जो स्किन रहता है उसमें बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। मतलब स्वीट पोटैटो के अंदर के अपेक्षा उसके छिलके में ज़्यादा न्यूट्रिएंट होते हैं, और प्लस इसमें जो बीटा कैरोटीन होता है वो बॉडी में विटामिन ए में जाके कन्वर्ट हो जाता है। एक इसके साथ ये भी तथ्य है कि वर्ल्ड में टोटल 50, पूरे दुनिया भर में 50 प्लस वैराइटीज़ इसकी पाई जाती है, और मुख्य रूप से ये ऑरेंज, पर्पल और वाइट कलर में मिलते हैं। और दूसरा एक फैक्ट ये है कि एक रूट में नेचर का जो, मतलब एक रूट वेजिटेबल होने के बावजूद भी यह प्राकृतिक रूप से हमारे बॉडी को धीरे धीरे स्लो एक एनर्जी देता रहता है, जो कि हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है। अब कंक्लूड करेंगे तो हम कुल मिला के ये कह सकते हैं कि स्वीट पोटैटो एक नेचुरल सुपर फूड है, जो कि एनर्जी, इम्यूनिटी और डाइजेशन को बूस्ट करता है। सिंपल और अफोर्डेबल है, वर्सेटाइल है, और आसानी से हम डेली डाइट में प्रयोग कर सकते हैं, और हर एज ग्रुप के लिए ये फ़ायदेमंद है, चाहे बच्चे हो, बड़े हो, एडल्ट हो। जैसे मैंने बताया प्री वर्कआउट के लिए यूज़ होता है, तो हर एज ग्रुप के लिए इसको, और हर फिजिकल एक्टिविटी वाले इसका प्रयोग इजीली कर सकते हैं, पर लिमिट में करना है हमें। लास्ट में मैं 2 ही लाइन कहना चाहूँगी स्वीट पोटैटो के लिए। ऑरेंज रूट जो रखे बॉडी फिट, शकरकंद खाए हेल्थ रहे सुपर हिट। दोस्तों, आज के लिए प्रकृति के पोषण सीरीज़ के एपिसोड पे इतना ही। अब मिलते हैं प्रकृति के पोषण सीरीज़ के अगले एपिसोड के लिए। तब तक के लिए आप सभी स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, और प्लीज़ अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आए और आपको थोड़ा भी लगे कि नेचर आपको कुछ सिखा रही है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को न्यूट्री नेस्ट को सब्सक्राइब करिए और मेरी जर्नी का हिस्सा बनिए। आप लोगों का समय देने के लिए बहुत धन्यवाद।